देखो थाईलैंड के लोग हाथियों की इस पू से कैसे लाखों की कमाई करते हैं। दरअसल यह कोई साधारण पू नहीं है, बल्कि इससे बनाई जाती है दुनिया की सबसे महंगी कॉफी, जिसका नाम है ब्लैक आइवरी कॉफी। इसके लिए सबसे पहले हाथियों को कॉफी के बीज खिलाए जाते हैं। ये बीज हाथी के पेट में 24 से 72 घंटे तक प्रोसेस होते हैं। इसके बाद ये बीज हाथी की पू के साथ बाहर आ जाते हैं। फिर इन्हें निकालकर अच्छे से धोया और सुखाया जाता है। फिर इनसे बनाई जाती है दुनिया की सबसे महंगी कॉफी। इसके एक कप की कीमत लगभग $50 होती है।